यदि आप साइनसाइटिस, राइनाइटिस, एलर्जी, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, सीओपीडी जैसी कफ डिसऑर्डर से सफर कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ 6 ऐसे हर्ब्स जिनका यूज करके आप इनके सिम्टम्स से आराम पा सकते हैं। हल्दी, अदरक, करी पत्ता, तुलसी पत्ता, नीम पत्ता और गिलोय। इनको आपको एक हफ्ते में रोटेट करना है। सुबह 200 ml पानी में 5 ग्राम की मात्रा लेना है और इसे बॉईल करना है तब तक जब तक कि पानी 100 ml में कन्वर्ट ना हो जाए। फिर इसे छान लेना है और सिप सिप करके चाय की तरह पीना है। बस इतना करने मात्र से आप देखेंगे कि आपको सिम्टम्स में आराम मिलने लगेगा।